हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज हम बात करने वाले हैं यूट्यूब कीवर्ड के बारे में। यूट्यूब कीवर्ड का 3 सेटिंग मैं आप लोगों को बताने वाला हूं आज। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। सबसे पहले मैं बताने वाला हूं लैंग्वेज आप कैसे चेंज कर सकते हैं गूगल यूट्यूब कीवर्ड में। तो इसके लिए आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कीवर्ड के ऊपर में लेफ्ट साइड में के का ऑप्शन दिख रहा होगा, वहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद सेटिंग में जाना है आपको। उसके बाद यहाँ से आपको नीचे सेटिंग का ऊपर में लैंग्वेज पे क्लिक करना है। मेरा फ़िलहाल हिंदी इंग्लिश है, तो अगर आपको हिंदी करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं और इसको यहाँ पे वॉक कर देना है। इसी तरह से आप जो भी भाषा करना चाहे कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन आपको मिल जाएगा। अगर आप किसी दूसरे कंट्री से देख रहे हैं तो आपको यहाँ से दूसरे कंट्री का भी लैंग्वेज मिल जाएगा। दूसरा सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूँ। फ़िलहाल मेरा लैंग्वेज मैं इंग्लिश कर देता हूँ। मेरा लैंग्वेज अभी इंग्लिश है। दूसरा सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूँ साउंड के बारे में। आप कोई सा भी साउंड कीबोर्ड पे लगा सकते हैं। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये एक साउंड हो गया। बहुत सारा साउंड यहाँ पे आपको मिल जाएगा। दूसरा साउंड मैं आपको दिखाता हूँ। इसी तरह से आप जो साउंड चाहे वो लगा सकते हैं यहाँ पे। एक ये हो गया साउंड। तो फिलहाल मुझे ये अच्छा लगा, मैं यही लगा लेता हूँ। आपको अगर ये रखना है, जो भी रखना है आपको करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो है कीवर्ड साउंड जो है मेरा हो गया है एक्चुअली। इसी तरह से आप अपना भी कीवर्ड का लैंग्वेज बदल सकते हैं और जो चाहे वो साउंड भी लगा सकते हैं कीवर्ड का। और तीसरा हो गया कीवर्ड का आप यहाँ से साइज़ भी छोटा बड़ा कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप छोटा करना चाहें तो यहाँ से छोटा कर सकते हैं, बड़ा करना चाहें तो यहाँ से आप बड़ा भी कर सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो आप लोग को समझ में आ गया होगा तो नीचे आप लोग जाके यस, अगर वीडियो अच्छा लगे तो यस लिख सकते हैं जाके। और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।